अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में गाड़ी हीटअप क्यों होती है, कार हीटअप होने की 6 बड़ी वजूहात हो सकती हैं। इंजन कूलिंग सिस्टम लीकेज, ब्रोकन वाटर पंप, रेडिएटर इशू, थर्मोस्टेट वाल्व, लो इंजन ऑयल, ईसीटी सेंसर। तो सब के बारे में बात करेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इंजन कूलिंग सिस्टम। गाड़ी हीटअप होने की सबसे बड़ी वजह इंजन कूलिंग सिस्टम का लीक होना है। गाड़ी के रेडिएटर या पाइपलाइंस में मामूली सी लीकेज होगी तो इसमें पानी या कूलेंट लीक होगा, तो इस कंडीशन में गाड़ी हीट अप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दूसरे नंबर पे बात करते हैं वाटर पंप। वाटर पंप इंजन में वाटर सर्कुलेशन का जिम्मेदार होता है। अगर वाटर पंप के फिन्स डैमेज होंगे तो इस कंडीशन में गाड़ी ओवरहीट होगी। इसके अलावा इसके रोटेट करने वाली बेल्ट का कमज़ोर हो जाना या टूट जाना इंजन में ओवरहीटिंग की वजह बन सकता है। नंबर 3, रेडिएटर। इंजन ओवरहीटिंग में सबसे ज़्यादा मसला जिस चीज़ में आता है वो है रेडिएटर का चौक होना। जब हम गाड़ियों के अंदर पानी इस्तेमाल करते हैं तो रेडिएटर और बाकी कूलिंग सिस्टम में जंग लग जाता है, जिसकी वजह से कूलेंट गाड़ी के कूलिंग सिस्टम में सर्कुलेट नहीं कर सकता। इसके अलावा इंजन ओवरहीट होने की सबसे बड़ी वजह रेडिएटर कैप का ख़राब होना है। इस चीज़ से बचने के लिए गाड़ी में कूलेंट यूज़ करना गाड़ी के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। उसके बाद बात करते हैं थर्मोस्टेट। इंजन कूलिंग सिस्टम में एक और अहम हिस्सा थर्मोस्टेट वाल्व होता है। थर्मोस्टेट वाल्व का काम इंजन के गर्म कूलेंट को बाकी के कूलेंट जो कि रेडिएटर और पाइप्स में मौजूद है उनसे अलग रखना होता है, ताकि इंजन का ऑपरेटिंग टेम्परेचर बरकरार रह सके। जब कूलेंट का टेम्परेचर 82 सेल्सियस से ऊपर जाना शुरू हो जाता है तो थर्मोस्टेट वाल्व आहिस्ता से खुलना शुरू हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं इंजन ऑयल की। गाड़ी हीट अप होने की एक और बड़ी वजह इंजन ऑयल का कम होना है। इंजन ऑयल इंजन में लुब्रिकेशन पैदा करता है। अगर इंजन ऑयल कम होगा तो इंजन में फ्रिक्शन बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से इंजन ओवरहीट होगा, खास करके ड्राइविंग के दौरान। और आखिर में बात करते हैं ईसीटी सेंसर यानी इंजन कूलेंट टेम्परेचर। ईसीटी सेंसर इंजन के कूलेंट का टेम्परेचर ईसीएम को बताता है। इंजन कूलेंट का टेम्परेचर 97 सेल्सियस पर पहुंचने पर ऑटोमेटिक फ़ैन ऑन हो जाएगा। अगर ईसीटी सेंसर गलत या ख़राब टेम्परेचर बताएगा तो तब ऑटोमेटिक फ़ैन ऑन नहीं होगा, तो इस कंडीशन में गाड़ी ओवरहीट होगी। अब बात करते हैं कि इंजन अगर ओवरहीट हो जाए तो क्या करना चाहिए। इंजन हीट अप होने पर इंजन को बंद नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर इंजन को बंद कर दिया जाएगा तो इसके साथ वाटर पंप भी बंद हो जाएगा। तो इस सूरत में कूलेंट की सर्कुलेशन रुक जाएगी और गर्म कूलेंट इंजन की ब्लॉक्स में रहेगा, जिसकी वजह से हेड गैस्केट ख़राब हो सकती है। अगर एसी ऑन है तो इसको बंद करके हीटर को ऑन करना चाहिए, ताकि कूलेंट हीटर के ब्लोअर से ठंडा हो जाए। इसके अलावा इंजन में पानी नहीं डालना चाहिए, क्योंकि इससे वायरिंग ख़राब हो सकती है। अगर आप चाहें तो रेडिएटर के ऊपर पानी डाल सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आज की इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।